नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा, इट्स ज़ोटैक RTX 3070 Ti ट्रिनिटी एडिशन। आज हम इसकी अनबॉक्सिंग के साथ-साथ माइनिंग रिजल्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं कि ये एक ग्राफिक कार्ड आपको अर्न कैसे करके दे सकता है। उसकी कुछ की स्पेक्स के बारे में बात कर लेते हैं। 8 जीबी का कार्ड है ये एंड इसमें आईस्ट्रोन 2.2, स्पेक्ट्रा 2.2, फ्रीस्टैक के कुछ फीचर्स बेसिक मिले हुए हैं एंड इसका जो सॉफ्टवेयर है वो है फायरस्टोन, जिसके थ्रू आप इसको ओवरक्लॉक एंड फैन स्पीड को कंट्रोल कर सकते हो एंड इसकी RGB लाइट्स वगैरह भी कंट्रोल करते हैं। इसकी फ्रंट साइड तो ये होगी। इसकी बैक साइड है, इसके अंदर और की स्पेक्स अच्छे से बताए गए हैं जो कि आप पॉज करके देख सकते हैं। टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा हम अनबॉक्सिंग पार्ट पे चलते हैं। जैसा कि हर बार हम देखते ही हैं इनकी अनबॉक्सिंग में, यहाँ पे कुछ बुकलेट्स दी गई हैं। इसमें ज़ोटैक ने कुछ अपने प्रोडक्ट के बारे में बताया है, क्या क्या चीज़ें इनके पास अवेलेबल होती हैं। अब CDs तो आनी बंद हो गई हैं। उसमें लिखा हुआ है कि आप ड्राइवर वगैरह सब ऑनलाइन इंस्टॉल कर देना एंड दिस इज़ क्विक इंस्टॉलेशन है। इन सब की ज़रूरत इतनी पड़ती नहीं है हमें वैसे। बॉक्स को फटाफट हम ओपन करते हैं। बॉक्स के अंदर आपको केबल मिलती है और ये हमारा प्यारा ग्राफिक कार्ड। अच्छे से पैक किया गया विद बबल रैप एंड दिस इज़ हाउ इट लुक लाइक। ट्रिपल फैन एडिशन, स्मूथ फैन बियरिंग्स एंड ये रही इसकी बैक साइड। GeForce RTX अच्छे से ब्रांडिंग करी गई है इसकी, यहाँ पे ज़ोटैक का लोगो में देखने को मिल जाता है एंड इसकी हीट सिंक भी काफ़ी अच्छी है। आपको इसके अंदर 6 कॉपर हीट पाइप्स देखने को मिल जाते हैं एंड इसकी हम अपर साइड की बात करें तो यहाँ पे 2 पावर पोर्ट दिए गए हैं जो कि 8 पिंस के हैं। इसमें से जो एक पोर्ट है 150 वोट की पावर कंज्यूम कर सकता है, तो टोटल इसकी जो वोटेज है वो है 300 वोट, जो कि मैक्सिमम कंज्यूम कर सकता है। गाइस डायरेक्टली हम चलते हैं मेरे पीसी सेटअप पर। वहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि ये एक LHR कार्ड, लो हैश रेट कार्ड, कितना हैश रेट प्रोवाइड करा सकता है ऑन नाइस हैश। बेसिकली क्लियर शब्दों में बोलूँ तो आपको मंथली ये कार्ड कितना अर्न करके दे सकता है। यहाँ पे मैंने ग्राफिक कार्ड को CPU से बाहर राइज़र के थ्रू कनेक्ट कर रखा है। इसका रीज़न ये है कि मेरे पास पहले से ही RTX 3070 लगा हुआ है मेरे कंप्यूटर पे एंड आई एम यूजिंग बोथ फॉर माइनिंग। राइज़र इस तरह का कुछ दिखता है एंड आपको हमेशा एक चीज़ का जो ध्यान रखना है, जब भी आप इसको पावर देंगे ग्राफिक कार्ड को राइज़र के थ्रू, तो आपको ये 6 पिन पोर्ट जो है इसका यूज़ करना है। बाकी जो भी इसके अंदर पोर्ट दिए गए हैं, जैसे 4 पिन का एक पोर्ट है, इन सबको आपको बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, इनसे बच के रहना है, क्योंकि ये वर्स्ट सिचुएशन में साथ छोड़ सकते हैं और यहाँ पे आग वगैरह भी लग सकती है। बिकॉज जो फैक्ट्री सेटिंग्स होती है हमारी, अगर वो एक बार रीसेट हो जाती हैं ड्यू टू एनी रीजंस, ग्राफिक कार्ड हीटअप होएगा एंड राइज़र आग पकड़ सकता है या फिर कुछ भी मिस हैपनिंग हो सकती है। अब हमारी कंप्यूटर की स्क्रीन पर मूव करते हैं बिना किसी देरी के। यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले ग्राफिक कार्ड के लिए सेट करी गई ओवरक्लॉकिंग सेटिंग्स दिखा देता हूँ, जो कि मैंने ज़ोटैक के फायरस्टॉर्म सॉफ्टवेयर के थ्रू सेट करी है। यहाँ पे GPU क्लॉक को मैंने -700 रखा है एंड मेमोरी क्लॉक को बढ़ाकर 0 से +1300 तक कर दिया है। पावर को 63% की लिमिट दी गई है एंड फैन स्पीड को 65% पर चलाया जा रहा है। एंड जो उसका टेम्परेचर आप देखेंगे 40 से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच में ही रहता है, जो कि काफ़ी अच्छा टेम्परेचर मान जाता है माइनिंग करने के लिए। आप ये चाहें तो सारी सेटिंग्स कॉपी कर सकते हैं अपने ग्राफिक कार्ड के लिए 3070 Ti के लिए, बट इट्स बेटर अगर आपकी सेटिंग्स जो है आप उसको खुद डेवलप करें, जैसे कि मैंने करी हैं। इसके लिए पूरी एक डेडिकेटेडली वीडियो बनी हुई है यूट्यूब पर, उसको मैं आपको आई बटन या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगा। आगे बढ़ते हुए हम अपने नाइस हैश की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इट्स शोइंग 196 रुपीज़ पर डे। इसका मतलब है कि एक दिन में आपको इतना अमाउंट ये जनरेट करके दे रहा है एंड यहाँ पर हमारी माइनिंग स्टार्ट हो रखी है। हाँ, अभी यहाँ पे आपको शो हो जाएगा कि कितना हैश रेट मुझे मिल रहा है विद हाउ मच % इट हैज़ बीन अनलॉक्ड। ये आप देख सकते हैं, इसको स्निप कर लेते हैं यहाँ पे। ये 70% अनलॉक हो चुका है कार्ड, उसके हिसाब से आपको 54.29 का हैश रेट दे रहा है।
इसकी पावर जो है वो है 166, एंड जो हैश रेट है इसका ये 55.8 तक इंक्रीज़ कर जाता है बीच बीच में। क्योंकि ये LHR कार्ड है तो इसमें काफ़ी फ्लक्चुएशन चलती रहती हैं। सो आपको मैं अब फटाफट से इसका जनरेट करके दिखाता हूँ कि कितना प्रॉफिट जनरेट करता है एक महीने में। लेट्स ओपन आवर कैलकुलेटर। सो इसके अंदर अगर आप देखें 199 रुपीज़ पर डे के हिसाब से इसको हम 30 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ये आपका अमाउंट 1 मंथ का आ गया है। इसको हम कर लेते हैं कॉपी। इसके बाद हम अपनी इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट भी कैलकुलेट कर लेते हैं कि कितनी ये ले रहा है। सो जैसा कि आप देख सकते हैं 153 इसकी पावर है जो कि कंज्यूम कर रहा है 1 घंटे में, 153 वोट्स। सो अगर हम 153 वोट को 24 आवर्स से मल्टीप्लाई कर दें सो ये इतने वाट आ जाते हैं हमारे पास। एंड जैसा कि आपको पता है कि एक यूनिट के अंदर 1000 वोट होते हैं, तो इसको हम फटाफट डिवाइड कर लेते हैं 1000 से, विच इज़ 3.672 यूनिट पर डे। एंड अगर हम मंथ के लिए इसको कैलकुलेट करें तो हमें इसको 30 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जो आपकी पूरे मंथ की यूनिट है वो है 110। अब डिपेंडिंग अपॉन कि आपके एरिया में क्या इलेक्ट्रिसिटी रेट चल रहा है, जैसे मैं अपने घर की बात करूँ तो हमारे जो चार्ज लगता है वो है 6.5 पर यूनिट। सो उसको हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं 6.5 से, तो या इट्स अराउंड 700 रुपीज़। सो ये पूरे महीने का बिजली का बिल जो ये ग्राफिक कार्ड कंज्यूम करेगा वो है 716 रुपीज़। इसको हम माइनस कर लेते हैं हमारे टोटल अमाउंट जो हमारा जनरेट हुआ था। जैसा कि आप देख सकते हैं ये 5200 के अराउंड हमारा प्रॉफिट जनरेट करके दे रहा है। एंड आपको मैं यहाँ पे दो चीज़ें काफ़ी क्लियर करना चाहता हूँ। जो ये रेट यहाँ पे दिखाया गया है ये फ़िक्स नहीं है, ये इसके हाई चांसेस है कि इंक्रीज़ होएगा। उसके दो रीज़न्स मैं आपको बता देता हूँ। पहला रीज़न तो ये है कि जो हमारा बिटकॉइन है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है। एंड अभी जो उसका प्राइस चल रहा है लेटेस्ट वो 32,20,000 के अराउंड चल रहा है। पर रिसेंटली अगर आप देखें पिछले मंथ का जो रिकॉर्ड रहा है इसका वो 40 लाख से लेकर 45 लाख के बीच में रहा था। अभी रिसेंटली क्रिप्टो मार्केट पूरी की पूरी क्रैश हो गई थी, तो धीरे धीरे दोबारा रिकवर हो रही है एंड सून इट विल रीच 40 लाख। ठीक है, ये तो पहला रीज़न हो गया। एंड जो दूसरा रीज़न है वो सबसे बड़ा रीज़न ये है बढ़ने का, ये जो कार्ड है ये अपनी 70% पोटेंशियल पावर पर वर्क कर रहा है। एंड जब ये एनवीडिया ने ग्राफिक कार्ड रिलीज़ किया था LHR मॉडल वाले जितने भी कार्ड्स थे, तो ये 60% की हैश पावर के साथ उन्होंने अनलॉक करके दिया था। एंड धीरे धीरे जो माइनर्स हैं वो इसको अनलॉक करके बढ़ाते जा रहे हैं। सो अभी 70 हो गया है, मैंने सुनने में आया रिसेंटली 75 तक भी अनलॉक कर लिया है इसको। एंड कुछ टाइम बाद ये 80 to 90 एंड 100% तक भी अनलॉक हो जाएगा। सो ये दो फैक्टर हैं। एंड सबसे अच्छी बात जो आपको बताऊंगा, जितने भी बिटकॉइन आपने जनरेट किए हैं उसको आप ओरिजिनल मार्केट प्राइस से 2 लाख प्राइस ऊपर बेच सकते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, आपको इसके लिए मुझे अपनी मोबाइल की ऐप पे ले जाना पड़ेगा विच इज़ वाजिरेक्स। इसके थ्रू आप मतलब क्रिप्टो करेंसी को बाय एंड सेल कर सकते हैं। ये एक अच्छा एक्सचेंज प्लेटफॉर्म है क्रिप्टो करेंसी मार्केट के लिए। सो मैं इसी को यूज़ करता हूँ। एंड आप देखेंगे यहाँ पे 32 लाख का बिटकॉइन जो लाइव प्राइस चल रहा है, वही प्राइस है वाजिरेक्स पे जो है वो 34 लाख का चल रहा है। सो ये हमेशा यहाँ पे इंक्रीज ही मिलेगा आपको। तो जितने भी आपके बिटकॉइन जनरेट होते हैं नाइस ऐश की ऐप में, उसको आप डायरेक्टली वाजिरेक्स में स्विच कर सकते हैं, मतलब डाल सकते हैं एंड देन उसको आप मार्केट में सेल कर सकते हैं। सो ये काफ़ी इजी है, इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा डिटेल्स नहीं देनी पड़ती। एक पैन कार्ड या फिर एक आधार कार्ड से भी आप अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और अपनी माइनिंग का जो INR में कन्वर्जन है वो इसके थ्रू हो जाएगा। यहाँ पर हम ग्राफिक कार्ड की प्राइसिंग के बारे में बात करें तो इसके काफ़ी बुरे हाल चल रहे हैं ऑलरेडी। हम 1.5-2 साल से देख रहे हैं कि प्राइसेस कम ही नहीं होके दे रहे। एंड आई डोंट नो ये सिचुएशन कब ठीक होगी, मे बी वर्स्ट और हो सकती है जिस तरह से माइनिंग बूम पर आई है। सो अगर हम देखें अभी ग्राफिक कार्ड का प्राइस जो चल रहा है वो है 1,10,000 के अराउंड, जो कि MD कंप्यूटर एक ट्रस्टेड साइट है उसके ऊपर डाला हुआ है, वो भी आउट ऑफ स्टॉक है। सो इसके अंदर मैं आपकी एक छोटी सी हेल्प कर सकता हूँ। जितने भी RTX सीरीज़ के ग्राफिक कार्ड होते हैं 30 सीरीज़ में, उसमें मैं डील करता हूँ।
तो मैं आपको 10 to 20% जो भी ऑनलाइन प्राइसिंग चल रही है उससे कम में दिलवा दूंगा ये ग्राफिक कार्ड। एंड अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरी मेल आईडी है वो डिस्क्रिप्शन में दी गई है, उस पर आप अपनी क्वेरी सेंड कर सकते हैं फॉर फर्दर डिटेल्स। सो गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप यू रियली लाइक दिस वीडियो एंड कुछ आपको समझ में आया हो, मतलब नया आपने कुछ देखा हो। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करके जाइएगा एंड कमेंट में कोई भी डाउट या क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं। सो गुड बाय एंड टेक केयर ऑफ़ योर फैमिली एंड योर हेल्थ।